दोस्तों, बच्चों को दूध पिलाने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है उनको डकार निकालना। तो डकार निकालना क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि डकार नहीं निकाला तो बच्चे के पेट में गैस बन जाएगा, जिससे कि बच्चा उल्टी करेगा और रोएगा। अगर ज़्यादा बच्चे ने उल्टी कर दिया तो बच्चा लिथर्जिक और कमज़ोर हो जाएगा। और अगर वो उल्टी श्वास नलिका में चला गया तो बच्चे को एस्पिरेशन निमोनिया होने के चांसेस हो सकते हैं, जो कि बच्चे के जान के लिए खतरा है। तो देखते हैं डकार कैसे निकाले। बच्चे को ऐसे कंफर्टेबल पोजीशन में रख के उसके पीठ पे हल्के हाथ से रब करना है। 5 से 10 मिनट तक ऐसे करने के बाद फिर बच्चे को कंधे पे लेके सेम प्रोसीजर 20-25 मिनट तक रिपीट करना है। तो ऐसे एटलीस्ट आधा घंटा आपको बच्चे को बर्पिंग करवाना है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब।